हेलो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं इस गाड़ी के साथ एक्सपेरिमेंट। इस गाड़ी के साइलेंसर के साथ हम देखने वाले हैं इस साइलेंसर का जो निकलता है साउंड ना, उससे पाइप लगाने से या कुछ बोतल लगाने से कैसे निकलता है, कुछ तड़केदार फड़केदार निकलता है या ऐसे कुछ निकलने वाला है। तो हमारे साथ बने लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और हाँ, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि हमारा जो भी नोटिफिकेशन है आप तक ज़रूर पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए जानते हैं लगाने से उसके बाद क्या होता है। तो पहले चलते हैं, गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और हाँ, नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमें लाइक कीजिए। तब तक के लिए हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।